देखिए बच्चों ये हमारी छोटी वाली गाड़ियाँ, देखिए बच्चों ये टेम्पो ट्रैक्टर, देखो बच्चों ये हमारे छोटे वाले ट्रैक्टर, देखो बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं। ये हमारा ग्रीन और रेड कलर के अंदर है। देखो बच्चों ये वाटर टैंकर, ये हमारी जेसीबी, ये हमारा छोटा वाला ट्रोला। देखिए बच्चों ये हमारी जेसीबी खड़ी है, ये मिट्टी भरने के लिए। देखिए बच्चों इन ट्रैक्टरों में मिट्टी लोड की जाएगी। देखिए बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं। सबसे पहले हम छोटे वाले ट्रैक्टर में लोड करते हैं इस मिट्टी। देखिए बच्चों ये मिट्टी ले जाएगा या नहीं ले जाएगा। देखिए बच्चों इसमें जेसीबी मिट्टी लोड कर रही है। देखो बच्चों कितनी प्यारी लग रही है। वाह वेरी नाइस। तो बच्चों ये हमारी जेसीबी लोड की जा रही है मिट्टी इस ट्रैक्टर के अंदर। देखिए बच्चों तब तक इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए बच्चों मिट्टी लोड की जा रही है। देखो बच्चों मिट्टी लोड हो चुकी है। अब बच्चों इस ट्रैक्टर को दूसरे स्थान पर लेकर जाएंगे। देखिए बच्चों टे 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 टे। अब बच्चों इसको यहाँ पर खड़ा कर दिया है। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। अगला हमारा ट्रोला आ चुका है छोटा वाला। देखिए बच्चों इसमें लोड की जाएगी। देखो बच्चों ये हमारा रेड और ग्रीन कलर के अंदर है। देखो बच्चों ये हमारी जेसीबी सहायता से ट्रोले के अंदर मिट्टी लोड की जा रही है। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इसके अंदर लोड हो चुकी है। देखिए बच्चों ये हमारा ट्रैक्टर, अगला हमारा ट्रैक्टर आएगा। देखिए बच्चों ये हमारी ट्रोले के अंदर लोड हो चुकी है। अब इसको आगे लेकर चलते हैं बच्चों। टे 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 टे। अब बच्चों इन छोटी वाली कारों के पास में खड़ा कर देते हैं। देखिए बच्चों ये हमारी छोटी छोटी कारें, एरोप्लेन, ये हमारा ट्रोला। देखिए बच्चों ये हमारा ट्रैक्टर। अब बच्चों हमारा बड़ा वाला ट्रैक्टर आ चुका है ग्रीन कलर के अंदर। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इसके अंदर लोड की जाएगी। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। वाह ये हमारी जेसीबी इसके ट्रैक्टर के अंदर लोड की जा रही है ट्रॉली के अंदर। देखो बच्चों मिट्टी। वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इसमें लोड हो चुकी है। देखिए बच्चों इस ट्रैक्टर को दूसरे स्थान पर लेकर चलेंगे। देखिए बच्चों देखिए वाह टे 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 टे। बच्चों इसको यहाँ पर ट्रोले के पास में खड़ा कर देते हैं। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। वाह अगला हमारा दूसरा ट्रैक्टर आएगा। देखिए बच्चों ब्लू कलर का। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इसको यहाँ पर खड़ा कर दिया है अब जेसीबी की सहायता से। तो बच्चों रेस लगा रहा है इस ट्रैक्टर को। देखिए बच्चों टे टे टे। अब बच्चों ये फ्री हो चुके हैं इस ट्रैक्टर के टायर। देखो बच्चों अब जेसीबी की सहायता से इसमें मिट्टी लोड करेंगे। देखिए बच्चों ये हमारी जेसीबी आ चुकी है। देखो बच्चों इसमें मिट्टी लोड हो रही है। वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इसको यहाँ पर मिट्टी लोड हो चुकी है। अब इसको दूसरे स्थान पर लेकर चलेंगे। देखिए बच्चों ये हमारी जेसीबी लोड हो चुकी है इसमें मिट्टी। देखिए इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए अगला वीडियो देखने के लिए बच्चों।